यार गुस्सा तो ना करो, कुकिंग कर रहे हो तो एहसान तो नहीं कर रहे यार, गुस्सा क्यों कर रहे हो? हम तो जबरदस्ती नहीं करवा रहे, अपनी मर्जी से कर रहे हो, तो गुस्सा क्यों करते हो? तेरे पास भी दिमाग है, ये तो अजीब बात सुनी हमने। होने दो यार, होता है तो होने दो, हम क्या करें, हम तो अपनी फूटेंगे। अस्सलाम वालेकुम, हम इस वक्त मौजूद है हॉस्टल में और अबूबकर भाई कुकिंग कर रहे हैं। आप देखिए, और ये जाकिर भाई भी साथ मौजूद है इसके, और ये दोनों कुकिंग कर रहे हैं। अब देखते ये है कि मेहमान नवाजी हो रही है हमारी, लेकिन क्या बनता है और कैसे बनता है ये देख रहे हैं। हाँ, ये हमारी मेहमान नवाजी है, लेकिन चलो देखते हैं। अच्छा जी, वो इनायत भाई बेटे बहुत ही ज्यादा अफसरदा है और गंभीर हालत में बैठे हुए हैं, पता नहीं कि क्या हो गया है, लेकिन वो कह रहे कि मैं थक गया हूँ। अबूबकर भाई कुछ अजीब सा कर रहे हैं, ये क्या बना रहे हैं, हमें डरा रहे हैं। ये आप देख सकते हैं, बहुत जज्बाती किस्म का खाना पक रहा है। बहुत ज्यादा गुस्से में है। अगर आपको भी ऐसे खाने बनाने का शौक है तो अबूबकर भाई से राब्ता करके आप इनसे तरीका सीख सकते हैं। बिल्कुल। चलिए थोड़ा हॉस्टल का भी विजिट कर लेते हैं। ये है इनका किचन और यहाँ पर ये है इनका, ये है डाइनिंग हॉल। इसमें ये लोग क्या करते हैं, मिलकर बैठकर खाना खाते हैं। और वहाँ हमारे कुछ दूसरे दोस्त भी आज प्रोग्राम कर चुके हैं और अरेंजमेंट उन्होंने खुद की। ये हॉस्टल के पैसे इजाफी दे रहे हैं और खुद खर्ची कर रही है। माँ बाप के पैसों की कोई कदर नहीं इनके पास। ये बैठे हुए हैं, बहुत याद भी कर रहे हैं। हाँ, ये जाकिर भाई कुछ कहना चाहते हैं। उनका मसला है कि वो कहते हैं मुझे उर्दू नहीं आती। चलिए ट्राई तो कर ले। हाँ, जाकिर भाई कह रहे हैं कि इनकी मेहमान नवाजी के लिए सब कुछ जारी है। बंदा अभी फ्री हुआ है। ये कल पर मसरूफ था। किससे बात हो रही थी? कुछ कॉन्फिडेंशियल है। अच्छा, दोस्त से बात हो रही थी। हर काम के वक्त पर दोस्तों से लोग बातें थोड़ी ना करते हैं। ये चेक कर लो। हाँ, फिर मिलेंगे। हाँ, वहाँ ले जाएंगे। वहाँ का स्पेशल क्या है, मतलब किससे जाएंगे? उधर बहुत अच्छी चीजें बहुत अच्छा, ये उधर बहुत मजा है। 2 दिन के मेहमान हैं हम आपकी, और चले देखते हैं 2 दिनों में क्या होता है। ठीक है, चले एक हफ्ता गुजारेगा। नहीं, एक हफ्ता तो नहीं गुजार सकते, कल स्टार्ट हो रहे हैं और बाकी भी मसाइल है, लेकिन 2 दिनों के लिए हम यार ये क्या हो रहा है? ये तो सारा जो कुकिंग पान है वो तो बहुत ही काला हो गया। ये क्यों? और बकर ये तो जल गया यार। नहीं जल गया यार, चिक्का तो हो गया ना। चिक्का बहुत है। चले चेक कर ले। आपकी चिकिंग पर इन्हें बहुत यकीन है, इसलिए
यार गुस्सा तो ना करो, कुकिंग कर रहे हो तो एहसान तो नहीं कर रहे यार, गुस्सा क्यों कर रहे हो? हम तो जबरदस्ती नहीं करवा रहे, अपनी मर्जी से कर रहे हो, तो गुस्सा क्यों करते हो? तेरे पास भी दिमाग है, ये तो अजीब बात सुनी हमने। अच्छा जी, तो खाना वाना हो गया, बहुत ही उम्दा खाना बना था। कैसे था? उम्दा था बहुत ही बस अच्छा ही था। अच्छा था, बस तारीफ के लाजवाब है, तारीफ के काबिल है। अच्छा, बहुत ही तारीफ सुनी अबूबकर भाई की कुकिंग की। अभी भी वो चाय बना रहे हैं और ये गुण तो हमने नहीं देखे थे, कम से कम अभी देख लिए। यहाँ तो बहुत तारीफ सुनी इसकी कुकिंग की। अब जब ये वापस आएंगे तो कुकिंग सारी इसी से हम करवाएंगे। ये हमारा प्रोफेशनल कुक बन जाएगा इंशाल्लाह। ये बहुत नेक इंसान है, बहुत अच्छा इंसान है। अच्छा इंसान, मैंने जिंदगी में से नहीं देखा ऐसा नहीं। ये हमारी तरबियत है यार। हम बिल्कुल मेहरबानी मेहरबानी बहुत मेहरबानी यार। अबूबकर भाई अपनी तारीफ सुनकर इंसान थोड़ा बहुत ही ज्यादा मैं भी हो जाता है यार, मैं भी तो कुछ हूँ यार, मैं भी कुछ हूँ। हमारी तो अभी दे मजर ने तारीफ की तो मैं तो हूँ, लेकिन वाकई है। हाँ वाकई इसमें गुण है। हमसे इतनी दाद कभी वसूल नहीं की होगी ना, हमने इतनी तारीफ कभी नहीं की होगी तुम्हारी। वैसे कहा जाता है ना, अपनी लोगों की इतनी कदर नहीं होती। हमारे साथ तो रूटीन वाइज बैठता उठता है, इसलिए हम इतना तारीफ नहीं करते, फिर उठ जाता है, फिर ये सोचता है कि मैं तो कुछ हूँ, तो इसलिए हम इसे डाउन टू अर्थ रखना चाहते हैं ना, इसलिए। इन रियलिटी बहुत ही ज्यादा उम्दा खाना बनाया था। अब चाय का भी पता चल जाएगा कि कैसे बनाता है चाय। अच्छा जी, हम अपनी बात यहाँ पर तकरीबन ख़त्म करेंगे। ये चाय बन रही है, चाय हम रूम में पियेंगे, लेकिन वहाँ अक्सर लड़के फिर स्टडी करते हैं ना, तो वहाँ हम फिर बात नहीं कर पाएंगे, इसलिए मुझे भी थोड़ा काम है। मैंने भी अपने सारे जो छुट्टियों का काम था वो आखिरी दिनों पर छोड़ा हुआ है। अच्छा, अभी जब यहाँ आ रहा था तो अपने साथ उठा लाया हूँ, मैं वो भी करूँगा इंशाल्लाह। फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज़।